जी अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक अ ब्रांड न्यू व्लॉग। तो गाइस कैसे हैं आप सब? तो यार हम इधर आ चुके हैं यार। ये देखें इतने ज़्यादा कट्टे हैं यहाँ पे। ये देखें यहाँ पे, ये देखें अभी हम इधर आ रहे हैं। अंदर कौन होगा? देखिए देखें दोस्तों क्या कर रहे हैं। मैं अभी तक बोल नहीं सकता। ये देखिए कितना प्यारा लग रहा है। ये देखिए ये देखिए ये देखिए ये देखिए। और हमारे सारे डक्स भी यहीं पे फिर रही हैं। तो अभी जल्दी से पूछ के खोलते हैं। बाबा जी इनको खोल दो यार। सबको खोल तो उन्होंने अंडे दे दिए होंगे। अब ये देखें ये देखें। अभी देखें मुझे देख के ये डर भी नहीं रहा। वाह यार सेम हो गया यार हमारा। ये देखें यहाँ पे अभी हम अंडे भी गिन लेते हैं। किसी ने को अंडा दिया या 12 के 12 ही हैं अंडे। ये देखें बाहर आ गए हैं, बाहर जा रहे हैं खुद। ये देखें कितना, वो देखें कितना जा रहा है। वो देखें कितना जा रहा है। ओ वहाँ पे क्या हुआ यार? आवाज़ें आ रही है ना हेलीकॉप्टर की। पता नहीं क्या हुआ यहाँ पे। हेलीकॉप्टर की आवाज़ें आ रही है। मुझे लगता है मैं आपको दिखा पाऊँगा या नहीं यार। नहीं यार दिखा तो नहीं पाऊँगा यार। ये छोटा सा डॉगी आया है हमारे पास। हम इसको अपने मिंदू के बाहर ही रखते हैं। देखिए कितना बैठ गया। ये देखिए। तो यार अभी हम देख लेते हैं कोई वो है तो नहीं। क्या नाम है उसका? अंडा शंडा यार। भी हम इन अंडों को यार घर लेके चलते हैं। पहले गिन लेते हैं अंडे कितने हैं। 1 2 3 4 5। ये 5 अंडे हो गए। 6 7 8 9 10 11 और 12। फिर से गिनते हैं। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 अंडे में से 3 बड़ी बतखों के हैं। बाकी सारे इनके ही हैं। बाकी ये देखें पहले हमने इनका सेटअप यहाँ पे लगाया था। फिर यहाँ पे सही नहीं था। फिर हमने वहाँ पे लगा दिया। ठीक नहीं। बाकी अभी यहाँ से चलने जल्दी से वो बाहर चले गए हैं। यहाँ पे देखिए प्यारा सा छोटे से डॉगी आया हुआ है हमारे पास से। हम इसको रखते हैं। अभी हमने इसको खोला। ये बाहर फिरता रहेगा अभी। फिर हम इसको पकड़ के अंदर कर लेंगे थोड़ी देर में बस इसको। बाकी ये देखें ये हमारे सारे कट्टे फिर रहे हैं। ये देखें मेरा बबलू किधर गया? मेरा बबलू मेरा कट्टा इसका। ये मेरा कट्टा कौन सी मेरी तरफ कौन सा देख रहा है? कट्टा मेरी तरफ देख रहा है। कौन सा देख रहा है मेरी तरफ? वो देखो यार। जब मत ना यार। ये वाला जो मेरा बबलू है ना, ये वाला जो मेरा बबलू ना, ये मेरी तरफ देखता है यार। ये वाला देखिए कितना प्यारा है यार। ये देखें कितना प्यारा यार, कितना प्यारा। अभी हमने इसको साइज भी डालना है सबको। अभी हम 7 वाला अच्छे में इसको बंद करेंगे। दिन टाइम ना यार धूप नहीं आती क्योंकि ये बकाने लगी हुई है ना इनकी तरफ ना, धूप नहीं आती यहाँ पे। ठीक है ना। फिर हम इसलिए ना इसको ना यहाँ पे बंद कर देते हैं। ये इधर ये देखें इधर बंद कर देते हैं। फिर हम इनको इधर सही धूप आती है अच्छी है खुला है। ये देखें सही है। इसलिए फिर हम इसको ना यहाँ पे बंद कर देते हैं। और यहाँ से खोल तो अपने आप ही खुद ही चला जाते हैं बस इधर ही। हाँ और फिर जल्दी से चलते हैं पिजन के पास। और दोस्त जो कल कुत्ते ने जो मेरा कल पिजन खाया था ना, वो उसने बिल्कुल भी अच्छा नहीं किया यार। उसने ना वो कबूतर इतना यार, वो कबूतर इतना ज़्यादा कीमती था। वो कबूतर यार इतनी ज़्यादा बाजियाँ जीता हुआ था। इतना महंगा कबूतर था यार जो वो खा गया यार। इतना अच्छा कबूतर था जो वो खा गया। बाकी देखें ये सारे हमारे पिजन। फिर इनको पानी भी रख दिया यहाँ पे। देखें पानी रख दिया इनको यार। दोस्तों ये देखें सरसों का साग है यहाँ। ये देखें ये फ्रेश साग लगा हुआ है सरसों का। ये देखें इतना प्यारा फूल है आपके लिए। ये  ले।
तो यार अभी हम इधर आ चुके हैं, ये देखें। अभी हम ये दरवाज़ा खोल देते हैं, क्योंकि बड़े हमारे पहले से ही अंदर है, ताकि सारी बच्चियाँ अंदर आ जाए। ये देखें पहले से अंदर है और ये सारी बच्चियाँ हैं हमारी। देखिए अपने आप अंदर जाएगी। ये देखें, ये देखें हमको अंदर बहुत पड़े हैं, इनको भी हमने घर ले जाना है। देखें अभी हम इनको दरवाज़ा यहाँ से बंद कर देते हैं। यहाँ पे ये देखें इस तरह ये लगा दिया है हमने। और यहाँ पे ये देखें ये सारे हमारे कट्टे फिर रहे हैं, ये इस साइड पे भी और इस साइड पे भी। ये देखें सारे कट्टे खा रहे हैं, सारी जो तोड़ी मिक्स होकर खा रहे हैं। अभी हम जल्दी से चलते हैं उधर, आपको ज़्यादा मिलते हैं। अभी ये दरवाज़ा भी खोल देते हैं हम। अभी जल्दी से चलते हैं अपने पुराने मिनी जू में, फिर आपको वहाँ जाके दिखाते हैं। यार ये देखें यहाँ पे हमारी बड़ी बतखें फिर रही हैं, ये देखें, जो कि मुझे बहुत ही ज़्यादा मारती हैं इनकी। और मेरी पता नहीं क्या दुश्मनी है इनकी, मेरे साथ पता नहीं क्या दुश्मनी है, पता नहीं क्या करते हैं। देखे कितना मारती है मुझे जैसे ही मैं आता हूँ। से मारती है, देखें अभी आएगी। ये देखें ये भी और ये हमारी भैंस खा रही है, और वो हमारा सुल्तान और गाय है, वो देखें वो फिर रही है, और ये बतखें फिर रही हैं। बाकी ये देखें ये सारी फिर रही हैं हमारे बस। ये देखें किस तरह मार रही है, किस तरह मार रही है। देखें यार अभी हमें पता लगा है कि हमारी टर्की बर्ड जो है ना, मैंने आपको बताया था ना कि ये 2 ही अंडे दे रही है और अंडे नहीं दे रही। तो आज पता लगे वो कहीं और अंडे दे रही थी। मेरे पापा को भी अभी पता तो लगा, ये पापा के दोस्त ने आके बताया तुम्हारी वो जो है ना, वो जो पेरू की वाइफ है ना, फीमेल जो, वो कहीं और जाके अंडे दे रही है। अभी देखते हैं कहाँ पे अंडे दे रही है। यहाँ पे देखें कितना वीरान सा इलाका है यहाँ पे। ये देखो यार कितना वीरान सा इलाका है यहाँ पे। ये देखो किस तरह जाके अंडे दिए हुए हैं। वो देखें बाबा जी कितने अंडे हैं? 3 अंडे हैं यार। ये देखे पूरा यहाँ से झाड़ियाँ लगी हुई हैं, वो पता नहीं और कहाँ से अंडे दे रही है। देखना किस तरह 3 अंडे ये फिर देखें कितनी। तो यार अभी हम ये सारे अंडे लेके जा रहे हैं घर, जल्दी से अंडे घर डालते फिर आपसे मिलते हैं। तो यार अभी हमने सारे अंडे रख दिए, ये तोड़ी पड़ी है। अब ये तोड़ी ना, पहले नहीं तो तोड़ी है उसके ऊपर अंडे, उसके ऊपर फिर से तोड़ डाल रहा हूँ ताकि अंडे टूट ना जाए। वो सेटअप करता हूँ फिर आपसे मिलता हूँ। तो यार ये देखिए ये हमारा कंप्लीट सेटअप है। अब जल्दी से घर चलते हैं। यार ये देखिए ये पहले बीच में अंडे रखे, पहले नीचे तोड़ी, उसके ऊपर अंडे, उसके ऊपर तोड़ी रखे हैं। या बाकी ये देखिए सारे हमारे कट्टे फिर अभी जल्दी से घर चलते हैं। आ जाए।